ओम नमः धन्वंतरि। भगवान धन्वंतरि जी आपको पूर्ण आरोग्यता की प्राप्ति कराए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं पंकज सोलंकी आज आपके लिए एक छोटे से नुस्खे के साथ मात्र 3 चीज़ों का घटक द्रव्य है और वो कैसे भी सूखी खांसी को तत्काल प्रभाव से ठीक करके 4-5 दिन में खांसी का उन्मूलन कर देता है। कुछ नहीं लेना है आपको, तीनों चीज़ें हैं वो तीनों संभाग लेनी है। पीपर, मुलेठी और काकड़ा सींगी। आप अपने हिसाब से तीनों को संभाग लें, इनका कपड़छान पाउडर बनाएं। 1-1 चम्मच पाउडर दिन में 3 बार शहद के साथ चाटे, ऊपर से गुनगुना जल पिए। मात्र 3 या 4 दिन में ये सूखी खांसी से आपको राहत मिल जाएगी। ओम नमः शिवाय।